हेलो एंड गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। आज हम बात करेंगे 2020 क्रेटा के लाइटिंग सेटअप्स पर। लेट अस स्टार्ट अ वीडियो। ये क्रेटा का साइड लुक है। रात के समय पर इसको पडल लैंप्स मिलता है इसके रियर व्यू मिरर्स पर, जो काफ़ी ब्राइट है, और डाइवर्स अप्रोच पर ये ऑटोमेटिकली ऑन हो जाते हैं। ये देखिए केबिन का व्यू। केबिन पूरा लिट अप है और दिखने में बहुत सुंदर लगता है। केबिन का ये आपका सब एलईडी सेटअप्स है। और आगे हम देखेंगे। अब केबिन के अंदर चलते हैं। ये लॉक हो गया दरवाज़ा, ये ऑन हो गया। अब जब पैसिव एंट्री के थ्रू दरवाज़ा अनलॉक करेंगे तब ये पडल लैंप्स ऑन हो जाएंगे। ये क्या का आपका स्टीयरिंग व्हील जो लिट अप है। अभी ऊपर का लाइट जल रहा है। यहाँ आप देख सकते हैं केटा का केबिन। ये है रीडिंग लैंप्स जो एलईडी मिलते हैं आपको एस एक्सपीरियंस में। बेस वेरिएंट्स में आपको नॉर्मल हेलोजन बल्ब्स मिलते हैं। यहाँ ये पीछे के रीडिंग लाइट्स जो भी एलईडी है। ये केबिन अब ऑफ हो गया है, लाइट्स ऑफ हो गया है। लेट्स सी दिस center panel of this greatest 2020 interior, and here we get this touch screen, केबिन का व्यू अंदर से। ये एलईडी लाइट्स इंटीरियर के बहुत पावरफुल है और बहुत अच्छा व्यू प्रोवाइड करते हैं और देखने में भी बहुत सुंदर लगते हैं। ये लाइट्स ऑन हो गए। ये आप स्पीडोमीटर देख सकते हैं, आपको ऐसा लगता है। इसका इल्यूमिनेशन आप कंट्रोल कर सकते हैं सेटिंग्स पे जाकर। ये इंटीरियर का व्यू, ये बहुत सुंदर लगता है। मुझे तो ये एनालॉग सिस्टम ज़्यादा अच्छा लगा। ये है इंटीरियर, ये है एम्बिएंट लाइटिंग, आप देख सकते हैं बहुत सुंदर लगते हैं एम्बिएंट लाइटिंग्स। और यहाँ ये पावर विंडोज़ के स्विचेस ओनली ड्राइवर साइड का स्विच लिट अप है और बाकी लिट अप नहीं है। ये एसओएस का ऑप्शन रियर व्यू मिरर पर। ये स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स भी लिट अप है, स्टार्ट स्टॉप का बटन भी लिट अप है। और ये रात में क्रेटा बहुत सुंदर लगती है इनसाइड से। ये पहले साउंड ऑफ ओपन हो गया। रियर व्यू के एसी पैनल्स जो है, रियर व्यू एसी पैनल्स में, इन पैनल्स के नीचे एक आपको चार्जर मिलता है, फास्ट चार्जर। वो फास्ट चार्जर भी लिट अप है, आप देख सकते हैं। इंस्ट्रूमेंट का सर, ये आप लाइट देख लीजिए। ये लो बीम है। लो बीम भी बहुत दूर तक बीम थ्रो करता है। लो बीम भी इसका बहुत पावरफुल है। ये आप देख सकते हैं, मेरे सामने नेशनल हाईवे 37 है, NH37 है। वहाँ से ट्रक बसेस गुजर रही है। अब उसका भी आप व्यू देख सकते हैं हेडलाइट्स का। ये फॉग लाइट्स ऑन हो गया है। ये आगे आप देखते रहिए इसका व्यू एलईडी हेडलाइट्स का। ये लो बीम। ये बहुत एक डिटेल वीडियो है आपका क्रेटा का एलईडी हेडलैम्प सेटअप का। आप इसे एंजॉय कीजिए। ये हाई बीम देखिए, इतना इंटेंसिटी है इस लाइट का, इतने दूर तक फिरता है लाइट। और अब इन ट्रकों में ये लाइट थ्रो कर रही है बीम। अब देखिए इसका ब्राइटनेस इतना स्ट्रांग है, वो ट्रक सफ़ेद हो गया है। मुझे तो ये लाइटिंग सेटअप सेल्टोस से थोड़ा अच्छा ही लगा है। और सेल्टोस का 4 चैम्बर लाइटिंग सेटअप है, इसका 3 चैम्बर लाइटिंग सेटअप है। थोड़ा प्लस माइनस तो होगा ही। ये बस देखिए कितना अच्छे से बीम थ्रो कर रही है लाइट। आज थोड़ा मौसम भी ख़राब है, बारिश हो रही है, तो थोड़ा डिस्टर्बेंस होगा, अब माइंड मत कीजिएगा। अब ये देखिए बारिश के ड्रॉपलेट्स कैसे आप देख सकते हैं।
ये हेडलाइट्स, हाई बीम, ये फॉग लैम्प्स ऑन होंगे, हाई बीम, ये लो बीम। इसका फॉग लैम्प्स भी बहुत अच्छे क्वालिटी के है, आपको फॉगी डेज में बहुत हेल्प मिलेगी। अच्छा ये हुआ कि क्रेटा में हेलोजन फॉग लैम्प्स यूज़ किए हैं Hyundai ने। अगर एलईडी किया होता तो इतना अच्छा थ्रो नहीं मिलता फॉगी डेज में। सेफ्टी को ध्यान में रखकर ही Hyundai ने ये हेलोजन फॉग लैम्प्स इंट्रोड्यूस की है क्रेटा में। 1 लाख फॉर Hyundai। ये इंडिकेटर्स, फ्रंट व्यू रात में हेडलाइट्स का, ये लो बीम ही है विद DRLs ऑन। ये इंडिकेटर्स ओवरव्यूज में, ये इंसर्ट का केबिन लीड अप। केबिन बहुत सुंदर लगता है रात में, आप देख सकते हैं। You can see my shadow also। बहुत सुंदर लगती है क्रेटा। अगर आप रात को इस कार को हाईवे से गुजरते देखोगे तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि ये एक मिड साइज एसयूवी है। आपको लगेगा कि कोई एंडेवर, फॉर्च्यूनर और लैंड रोवर जैसी गाड़ी गुजर रही है। ये क्रेटा का रियर लुक विद एलईडी फैंग शेप्स टेल लाइट्स, पीछे से भी बहुत सुंदर लगती है रात में। और एलईडी पीछे के एलईडी लाइट्स बहुत पावरफुल है और बहुत हाई इंटेंसिटी के हैं। इनफैक्ट इसके लाइसेंस प्लेट के लाइट्स भी बहुत हाई इंटेंसिटी के हैं। इंडिकेटर्स ऑन। Let us check the boot। ये बूट के इनसाइड लाइट्स है। ये एरियल व्यू क्रेटा का, आप देख सकते हैं इतना अच्छे से बीम थ्रो कर रहा है, ये इतना दूर तक बीम थ्रो कर रहा है। और मुझे तो इसका एलईडी सेटअप हेडलाइट्स का अच्छा ही लगा है। एक बात ये कहना चाहूँगा कि आप क्रेटा 2020 को आँख बंद करके भी ले सकते हैं। इस प्राइस पॉइंट में इतना सारा फीचर्स लोडेड गाड़ी आपको नहीं मिलेगा इंडिया में हाल फिलहाल तो। धन्यवाद वीडियो देखने के लिए, और सब्सक्राइब टू माय चैनल, लाइक, गिव अ थम्स अप एंड शेयर इट टू योर फ्रेंड्स। थैंक यू।